Hi guys, so hope you all are doing well. So we are going to, this is basically our discussion session for CP2. So this is the first discussion session for CP2 because how we prepare for CP2 is completely different like how we prepare for other subjects. So first of all, you have to understand like that how we actually prepare for CP2. We will be having these short sessions for upcoming weeks also. Like how it goes is like we, all those who are planning for the April attempt. So we will be having 3 to 4 more of these short of talk sessions type for the till April, and then for all those who are preparing for May, we will be having 2-3 more sessions for the May attempt. So CP2 is an exam jisme what actually is required from your side is that you have to regularly practice. That's the only way to clear this subject. Now many of you must have heard ki CP2 bahut easy hai crack karna, there are just set models and set timelines and you just have to prepare the model, you have to write it in audit trail, and then for paper 2 you have to just prepare the summary, just summarize whatever they have done, and that's it. So it is not as easy as it seems to be, because the most important thing that I have told in the videos also, and I have been continuously telling in all the talk sessions also, is that we also had a talk session last week also for May 2024 students. So guys, in case you missed that particular session, so do connect with the team that when it will be uploaded, because that was an important session. It was a general session basically for May 2024 students, and I can see that some of the students who are planning May 2024 attempt are actually live for the day. So I just want to tell them that in case you are not live in that particular session, so just view that particular session also. It's a basically a general discussion session that we took on Zoom. Okay. So now what exactly I want you guys to understand is that whether you are giving it from IFO or you are giving it from II, now you know the pattern is same. So I won't be discussing on the pattern for II because that we have already discussed in the last session. So now everything is same, it's just that you will be provided with set of information and you are supposed to prepare a model for paper 1, and for paper 2 you will again be provided with a set of information and you are supposed to summarize it and then present it and via summary. So we are preparing you for this. We have detailed videos covering all this in quite detail. Ab jaise aap videos se go through kar rahe ho, first of all I want to understand like how much content you guys have already covered from the videos. There are different videos which are covering for paper 1 and different videos where I have discussed some of the past papers related to paper 2, some of the tips and tricks for paper 2, how to proceed for paper 2. So basically the videos have division characteristics that this is exclusively for paper 1 and this is for paper 2. So आपको सबसे पहले understand करना है कि एकदम से rush मत करो कि हाँ मैंने एक paper 1 practice कर लिया, उसके बाद फिर से paper 2 practice कर लिया. It should not be like this. You first have to follow a particular pattern, and that pattern which we are also currently following in our tests is that we are preparing you for paper 1. So right now your concentration should only be on developing your understanding of paper 1. So for this you have to complete all your tips and tricks videos and all the videos where I have gone through different past papers of paper 1. So what, how it goes is, it's not like that we can practice entire past paper in the class itself, because obviously it's a 3 hours exam, so it takes lot of time to understand the question. So we cannot complete the entire paper in the class itself, but yes, we can take some glimpses on the different past papers and we can just understand that what the examiner wants from us. I will be taking you through one of the past paper in today's session also, and we will be understanding basically that what the examiner wants from us, and that is what the biggest challenge is in there in CP2, is that students are not able to understand that what an examiner wants from you. Every doubt when a student enrolls for this subject, he or she is under this particular thing that it's easy to clear. But if you are continuously practicing, it is easy to clear. But if you fail to practice, if you think that you have taken this subject basically along with one of the main subjects and you are devoting complete time on the other subject and you're not giving any time to this particular subject, then I am telling you very clearly on the upfront that definitely it will be difficult to clear this subject. So first thing is that
यू हैव टू कम्प्लीट एवरी सेट ऑफ वीडियो रिलेटेड टू पेपर वन. अभी मैं पेपर टू के कुछ भी डिस्कशन की बात ही नहीं कर रही, दैट आई विल टेक इन द नेक्स्ट सेशन व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट पेपर टू. फर्स्ट आई विल बी टेलिंग यू कि यस हाउ यू हैव टू प्रिपेयर फॉर पेपर वन. सो आई हैव टॉक्ड इन डिटेल जिसमें मैंने इन वीडियोज वेयर आई हैव गिवन यू द सेट ऑफ गाइडलाइंस दैट यू हैव टू टेक इन टू कंसिडरेशन वाइल प्रिपेयरिंग ऑडिट ट्रेन. सो सी पेपर वन पे वो आपको दो चीजों पर टेस्ट कर रहा है, वन इज द मॉडल and the other one is auditory. And all those who have already gone through the videos in detail, you must have this clear understanding that it's not the model that we are concerned with, it's the audit trail that we are concerned. Main baar baar aapko har ek session mein ye cheez repeat karungi that it is not the model that we are concerned with, it's the audit trail that we are actually concerned. सो मॉडल हमें बनाना है, डेफिनेटली बनाना है. और पहले क्या होता था अगर मैं आपको समझाऊं, आज से 2015-16 के हम लोग ट्रेंड के डिस्कस करें तो 2015-16 में ट्रेंड वाज लाइक यू यूज्ड टू गेट इजी मॉडल्स एंड अकॉर्डिंगली यू वर सपोज्ड टू मेक ऑडिटरी. बट देन बेसिकली 2019-20-21 वाज दैट पीरियड व्हेन द मॉडल यूज्ड टू बी वेरी डिफिकल्ट. सो स्टूडेंट्स यूज्ड टू एक्चुअली स्ट्रगल इन कंप्लीशन ऑफ पेपर वन बिकॉज द मॉडल यूज्ड टू बी वेरी डिफिकल्ट. Now they have improved in this manner that it's not that you get a very difficult model. If you have done good practice, if you know how to complete the model in a given time frame, definitely your model understanding is good. और मुझे model understanding से इतना मतलब नहीं है. अगर किसी ने calculation, let's suppose मैं आपको in short ये समझा रही हूँ कि आपने क्या करना है. आपको कोई parameter given है x, ठीक है, कुछ values given है y की, आपको कुछ कैलकुलेशन करी लेट सपोज x इंटू वाई, उसके बाद आपने कुछ और कैलकुलेशन करी 2x प्लस वाई, उसके बाद कुछ और कैलकुलेशन करी लेट सपोज 2x प्लस 2y. सो इन एवरी कॉलम यू आर डूइंग सम कैलकुलेशंस एंड यू आर जस्ट ट्राइंग टू अंडरस्टैंड व्हाट द एग्जामिनर वांट्स फ्रॉम यू एंड यू आर जस्ट ट्राइंग टू बिल्ड इट इनटू डिफरेंट कॉलम्स. ठीक है, नाउ वेयर स्टूडेंट्स एक्चुअली लूज मार्क्स, दे जस्ट वेस्ट टाइम इन अंडरस्टैंडिंग कि अच्छा ये x इंटू वाई होना चाहिए या ये x प्लस वाई होना चाहिए या x डिवाइडेड बाई वाई होना चाहिए. दैट मीन्स दे आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड दैट वॉट सॉर्ट ऑफ कैलकुलेशन इज रिक्वायर्ड फ्रॉम आर साइड. दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट मिस्टेक कि आप सारा का सारा ध्यान सिर्फ और सिर्फ मॉडल पे लगा रहे हो और आप ये भूल जाते हो कि आपको मॉडल के साथ आपको ऑडिट ट्रेल को भी उतनी ही इंपॉर्टेंस देनी है. इट्स नॉट द मॉडल दैट यू आर गेटिंग मार्क्स फॉर, इट्स ऑडिट ट्रेल दैट यू आर एक्चुअली गेटिंग मार्क्स. बट डेफिनेटली इन ऑर्डर टू प्रिपेयर ऑडिट ट्रेल आई हैव टू गो फॉर मॉडलिंग. सो दैट इज व्हाई आई एम डूइंग मॉडलिंग, बिकॉज मुझे मेरे पास कुछ लिखने के लिए तो मैं रिजल्ट्स कैसे इंटरप्रेट करूंगी, मैं रिजल्ट्स क्या बताऊंगी अगर मैं कुछ रिजल्ट्स करूंगी नहीं तो. So what students do is they try to understand the data, they try to find out, see what are the steps. Hamare paas data given hai, hamare paas parameters given hai, we look for the validity of the parameters which are provided to us, we look for the checkness of the data, ki is the data correct, whether it is correct or not, is there any need to perform any checks. So agar to koi standard data given hai, maan lo koi mortality rate given hai aapko, kuch tables ka kuch data given hai, ya fir koi aisa data given hai jiske upar aap koi checks perform kar sakte ho, tab to aapko checks lagaoge. Agar randomly let's suppose aapko kuch given hai ki agar ek ye sale कीपर है और ये इतने नंबर ऑफ केक्स बेच रहा है ऑन अ डेली बेसिस, तो इसका आप क्या चेक लगाओगे? सो ऑब्वियसली देयर आर लिमिट्स ऑन अ डेटा चेक. सो ऑब्वियसली देयर आर लिमिट्स ऑन द डेटा चेक्स दैट कैन बी मेड. हम सिर्फ चेक्स वहीं पर परफॉर्म कर सकते हैं जहां पर हमारे पास कोई ऐसा डेटा गिवन है जिसमें मैं चेक्स लगा सकती हूँ. अगर मैं डेटा में चेक्स ही नहीं लगा सकती तो आई हैव टू टेक द डेटा एज इफ इट वाज गिवन टू अस. सो वी जस्ट हैव टू टेक द डेटा एज इफ इट इज प्रोवाइडेड टू अस. वी कैन नॉट डू एनी सेल चेक्स, वी कैन नॉट सी. आपको हर टाइप के डेटा के लिए प्रिपेयर होना है अपने आपको. एक ऐसा डेटा जिसमें ठीक है आपको कुछ पता है कि हाँ इसमें मेरा ये मोर्टैलिटी का डेटा है, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, लेस देन वन होना चाहिए, अच्छा ये लॉन्जिविटी है, इंप्रूवमेंट का डेटा है, कोई मोर्टैलिटी ट्रेंड्स है, ये सिग्निफिकेंट ट्रेंड ऑब्जर्व हो रहा है, डाउनवर्ड स्लोपिंग है, अपवर्ड स्लोपिंग है, कोई कर्व्स आप बना सकते हो, कोई यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन से डेटा है, अच्छा अगर हम हिस्टोग्राम बना सकते हैं. सो देयर आर सिग्निफिकेंट चेक्स, बट व्हाट अबाउट द डेटा व्हिच डज नॉट, व्हिच इज बेसिकली अ रैंडम डेटा व्हिच इज प्रोवाइडेड टू यू, यू कैन नॉट परफॉर्म एनी चेक्स. यू हैव टू टेक द डेटा एज इफ इट इज प्रोवाइडेड टू यू. जस्ट हैव टू अंडरस्टैंड फ्रॉम द गिवन इंफॉर्मेशन कि मुझे क्या चेक्स लगाने हैं या मुझे क्या कैलकुलेशंस करनी. अब सारा का सारा टाइम अगर आप इस पर्टिकुलर चीज पर वेस्ट कर दोगे कि अच्छा मुझे x into y करना है या x plus y करना है, तो ऑब्वियसली आप बाकी की कैलकुलेशंस के लिए फेल होगे और बाकी की कैलकुलेशंस के साथ आप ऑडिट ट्रेल बनाने में फेल होगे.
So the only point of saying all these things is that whenever you are provided with any set of information, just try to understand what the examiner says. Just basically take the data and everything, whatever is provided to you, aap usko ye samjho ki this is accurate. Kuch standard data hai jispe aap checks laga sakte ho to lagao. Agar kuch aisa data hai jisse related bahut sare assumptions hame audit trail ke jo understanding hai uske liye jo hame background information provided hai उसके अंदर अगर आपको कोई assumptions दे रखी है, उस assumptions के basis पे अगर आप कोई checks लगा सकते हो तो आप लगाओ, ठीक है? But the point is that आप सारा का सारा time अपनी पहली calculation करने में waste नहीं रखो। आपको data आपने objective लिखा, that's the first still, आपने पूरा background information read करी, उसके बाद सबसे पहले आपका objective आपकी audit trail में ready होना चाहिए, आपकी assumptions आपके audit trail में ready होनी चाहिए, उसके बाद मैं calculations पे आऊँगी, मेरे पास जो data provided है, जो parameter provided है, उसके corresponding मेरी audit trail में ये सब कुछ लिखा होना चाहिए, फिर जैसे-जैसे मैं जो-जो calculations करती रहूँगी, I will keep writing that in audit trail. See, whenever you submit your test for checking, basically CP2, I never check your model first. I always check your audit trail. This is an important thing which I am telling you guys. This is the way an examiner checks your paper. They first look into your audit trail. I always try to check your audit trail first. I see what as a student you have written. And jo aapne likha hota hai, I try to reciprocate that basically. So, if somehow whatever you have written is I am able to reciprocate with whatever model information you have provided to me, whatever information or whatever sort of calculations you have provided to me in Excel, that means that's your good auditor. फिर मैं आपके मॉडलिंग पे आऊंगी अगर अच्छा आपने ये एरर्स कर दिया ये एरर कर दिया फिर हम उस पॉइंट पर देखेंगे कि हमें कितने मार्क्स डिडक्ट करने हैं या वेदर इट्स एन एग्जांपल ऑफ अ गुड मॉडल और नॉट और अ बैड गुड ऑडिट ट्रेल बट अ बैड मॉडल सो दैट्स अ सेकेंडरी थिंग बट द फर्स्ट थिंग इज दैट वी हैव टू परफॉर्म अ करेक्ट ऑडिट ट्रेल और वो तब तक आप नहीं कर सकते हो जब तक आपकी मॉडलिंग कंप्लीट नहीं होगी और ऐसे कभी भी आपको पेपर अटेम्प्ट नहीं करना कि आप सारी मॉडलिंग पहले करो एंड लीविंग योर ऑडिट ट्रेल फॉर द लास्ट एंड जस्ट राइटिंग योर ऑडिट ट्रेल लेटर डेफिनेटली दिस इज नॉट द वे ऑफ अटेम्प्टिंग द वे ऑफ अटेम्प्टिंग इज दैट यू मस्ट राइट योर ऑब्जेक्टिव फर्स्ट यू मस्ट मेंशन अबाउट योर डेटा और पैरामीटर्स यू मस्ट मेंशन योर अजम्पशंस स्टार्ट विद योर फर्स्ट वर्कशीट एंड देन डू द कैलकुलेशंस इन एक्सेल व्हाटएवर कैलकुलेशंस यू हैव डन mention that in your audit trail and then go to the second worksheet whatever calculations you have done mention in audit trail simultaneously do your third worksheet do perform any charts whatever charts you are supposed to do and then finally your audit trail should be ended up I just want to understand basically from all those students who are currently live that what is your current progress with respect to videos completion. उसके बाद में आपको बस tests and बाकी सारी चीजों की information बाद में हम discuss करते हैं. सबसे पहले I want to discuss guys make use of the chat section and just quickly let me know what is your current progress with respect to the videos. How many videos have you completed so far? In case you have yet not started with the subject, it's okay. Just let me know that I am yet to start with the videos or I have completed half portion of the videos or I have just seen two videos. Whatever is your current progress with respect to the videos, just quickly mention it in the chat section. Guys, we have to be quick. It's basically a discussion class. हम CP2 में टॉक सेशन रख रहे हैं सो दैट वी आर हियर टू एड्रेस योर क्वेरीज आप बोलोगे नहीं आप कुछ मेंशन नहीं करोगे सिर्फ अगर मैं बोलती रहूंगी इसमें मेरा समझाने वाला पोर्शन कम है और हमारा टू एंड फ्रो डिस्कशन करने वाला पोर्शन ज्यादा है ओके सो जसमीत दिस इज वेरी बैड सी बेसिकली ये मुझे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम है with many students is that you feel ki hum apni pace pe test attempt karenge which is completely wrong see the date sheet or the deadlines that we are providing to you for the test is that is basically based on certain calculations तो आप अगर टेस्ट अपने अटेम्प्ट नहीं करोगे आई विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड एट ऑल कि व्हाट इज योर करंट प्रोग्रेस
See, there's a time definitely which is required for improvement. अभी जैसे जसमीत यू हैव मेंशन दैट यू हैव नॉट इवन कंप्लीटेड योर टेस्ट. सी तो अभी तक जो पहला टेस्ट था ना, सी टेस्ट का भी हमने एक पैटर्न बनाया हुआ. जो फर्स्ट टेस्ट इज वेरी इजी, हम बहुत ही बेसिक टेस्ट मैंने उसमें डाला है. आपके एनिटी कैलकुलेशंस है, ठीक है, हमने नॉर्मल एक्सपेक्टेंसी निकालने के लिए बोला, उसके बेसिस पे कुछ एनिटी कैलकुलेशन करने के लिए बोला, एंड वेरी नॉर्मल क्यू एक्स का आपको डेटा गिवन है. तो बेसिक डेटा चेक्स है उसके अंदर, बेसिक कैलकुलेशंस है. मुझे बस आपका ये समझना था उस टेस्ट के थ्रू कि इफ अ गुड मॉडल और इफ एन ईजी मॉडल इज प्रोवाइडेड टू यू, हाउ कैन यू परफॉर्म एन ऑर्डर ट्रेल फॉर दैट पर्टिकुलर ईजी मॉडल. So now, if you are not attempting your test, that particular habit of understanding will not be clear in your mind. And जब तक आपको ये समझ आना start होगा कि actually में paper में करना क्या है, you will be losing by that time. So this is completely not at all acceptable. आपका अगर कुछ भी pending है, see, there can be a delay in watching the videos. That is completely okay. आप मुझे ये बोलो कि मैंने सिर्फ first 4 videos complete करी है, वो भी चलेगा. But it should not. There should not be any delay in submission of test. Now, अब आप बोलोगे कि test को check करो. See, if the solution has already been uploaded for that particular test, what's the point of checking that test? What's the point of checking the test when you did not even submit in that particular time frame? So, आपको एक टेस्ट कुछ भी अगर नहीं आता, इट डज नॉट मैटर. पहला टेस्ट सिर्फ और सिर्फ ये अंडरस्टैंडिंग के लिए था कि इफ अ स्टूडेंट हैज जस्ट वॉच इवन द फर्स्ट 2-3 लेक्चर्स ना, तो भी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो जाती है आपको कि पेपर वन में एक्चुअली में आपने क्या करना है. और सिर्फ उन 2-3 लेक्चर्स के बेसिस पर एक अटेम्प्ट था, फर्स्ट अटेम्प्ट कि हाउ यू विल परफॉर्म टैब कैलकुलेशंस इन एक्सेल, कैसे हम लोग प्रेजेंट करेंगे, किस तरीके से हम लोग सेल रेफरेंसेस यूज करेंगे, सिर्फ उसके बेसिस पे. सो गाइज, इफ यू आर नॉट अटेम्प्टिंग योर टेस्ट एट ऑल, देन प्लीज टेक दिस थिंग इन टू कंसिडरेशन दैट इट्स एक्चुअली वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू टेस्ट चेक लेटर ऑन. आपकी प्रोग्रेस हैम्पर हो रही है अगर आप टेस्ट नहीं अटेम्प्ट कर रहे हो. इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम फ्रॉम आवर साइड एज वेल टू चेक अ पर्टिकुलर टेस्ट, बिकॉज एवरीथिंग इज बेस्ड ऑन द टेस्ट फीडबैक. And the feedback you get is an individual feedback. You get details. Especially CP2, CP3 को test को check करने में बहुत ज़्यादा time लगता है, because every student has its own way of presenting. So you get a detailed feedback on how you presented. And if you are missing that particular feedback, you will not be able to understand where you actually have to work upon. So specially IFO students, it's almost, मतलब it's the March starting and we just have one full month to complete our understanding of this exam. So really you need to push up. My reason for coming live in today's session basically was to address this particular query, that there are many students who are doing very well, they have even completed their lectures and they are submitting their tests on time and they are rushing for the feedback also. That for them the feedback is really important. And there are some of the students who have not even started with the video lectures. तो आप बहुत ज़्यादा लेट हो. अगर आपने एग्जाम फिल नहीं किया है, आप अभी बता दो टीम को कि मैंने एग्जाम फिल नहीं किया है, तो अकॉर्डिंगली वो आपकी प्रोग्रेस सितंबर के हिसाब से चेक करेंगे. लेकिन अगर आपने एग्जाम फिल कर चुकी हो, सो गाइज इट्स हाई टाइम टू स्टार्ट स्टडिंग फॉर द सब्जेक्ट. इट विल बी वेरी डिफिकल्ट इफ यू आर नॉट सबमिटिंग योर टेस्ट. ऑलरेडी 3 टेस्ट आर डन. आप इस बात को समझो कि 3 टेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं. 3 टेस्ट में 3 अलग अलग पेपर्स थे आपके पास, ठीक है. मैंने हर एक पेपर में डिफरेंट चीजें चेक करी. एक में मैंने आपको सिमुलेशन दिया, एक में मैंने आपको यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन दिया, एक में आपको नॉर्मल एनिटी दिया. नॉर्मल एनिटी का क्वेश्चन इज फॉर अंडरस्टैंडिंग ऑफ कि अच्छा मॉडल के बाद आप ऑडिटोरियल समझ पा रहे हो या नहीं हो. अगर आपको यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन का कोई क्वेश्चन है, तो मुझे एक चेक उसमें आपको देखना है कि इफ आई एम गेटिंग अ यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन क्वेश्चन, आर यू गाइस एबल टू मेक हिस्टोग्राम और नॉट. अगर आप सिमुलेशन का क्वेश्चन ले रहे हो, तो जो बेसिक चेक्स हैं सिमुलेशन के, हम वो परफॉर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे. सो गाइस, टेस्ट का जो टेस्ट का कंटेंट है, दैट इज बेस्ड ऑन सिग्निफिकेंट पास्ट पेपर्स. बेसिकली वी हैव सर्च डिफरेंट पास्ट पेपर्स एंड ट्राई टू फाइंड आउट द थिंग्स विच आर इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम एंड थिंग्स विच यू रियली नीड टू टेक इन टू आई मीन विच यू नीड टू रिमेंबर फॉर योर एग्जाम. एंड सम ऑफ द टाइम्स दीज थिंग्स गेट रिपीटेड.
the same content which we get tested in tests or mock papers, similar type of content gets tested in exam and students really come after that ki agar ye maine test attempt nahi kiya hota to mujhe shayad us time par understanding nahi hoti. Aur jo aap abhi mistakes karoge na wo aapko baad ke liye hamesha ke liye dhyan rahegi ki ha us time pe maine ye model banate samay ye mistake kari thi. So it's up to you now. We can just give you the notification. We can just request you to give your test, to be particular with the videos. But if you are not completing, you are losing your exam. You have to understand it. मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ कि आपको इस एग्जाम को दो दो तीन तीन घंटे लेकर बैठना. आप मत बैठो. आप अगर डेली मुझे 40 मिनट्स भी इस एग्जाम के लिए दे दोगे तो भी इट्स मोर देन सफिशियंट. If you are doing one paper practice, you should divide, you should make your calendar ki okay, I have these papers to practice and I have these days left, so how I have to allocate my time, this is the best way. And I have missed these tests, how will I complete this test, when to attempt the test, because obviously aapke 3.5 hours weekend mein bhi block rahenge test ko dene ke liye, but wo aapko block karne padenge, otherwise aap nahi clear kar paoge exam ko. Aap paper ka आप अगर आप सिर्फ वीडियोस देखो ठीक है, उसके बाद आप 5 to 7 रीसेंट के पास पेपर्स अटेम्प्ट कर लोगे और साथ में जो भी 7-8 टेस्ट शेड्यूल्ड है अगर आप वो कर लोगे तो आई कैन बी मोर अश्योर्ड कि ओके यू कैन बी एबल टू क्लियर दिस एग्जाम प्रोवाइडेड दैट यू आर जस्ट डूइंग रेगुलर प्रैक्टिस. बट फॉर दैट यू रियली नीड टू स्टडी. So guys, all those who are live but not answering, guys, I would just request you that just try to attempt your test, just try to be as complete your videos. And this question of Shri Hari basically, where he is asking that what if I get struck while preparing the model, it's completely okay. आप कुछ model बना रहे हो ठीक है और आपको आप stuck हो, आपको समझ ही नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ. इसी चीज यही हमें चीज समझनी कि CP2 ना ये मेरा CM2 या CS2 जैसा नहीं है कि हाँ मुझे अगर न्यूमेरिकल समझ नहीं आ रहा तो मेरी अंडरस्टैंडिंग में गलती है. आपको इस चीज को समझना है, आपको चीजों को रटना नहीं है कि हाँ ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो इस तरीके से करना है, ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो इस तरीके से करना है, ये रट्टाफिकेशन नहीं करनी हमने. लेकिन इट्स वेरी कॉमन कि हमें कुछ डिफिकल्ट कैलकुलेशन है जो कि मुझे समझ नहीं आ रही है. तो आपको किसने कहा कि आपका आंसर एग्जाम सॉल्यूशन से मैच होना चाहिए? आपके कितने टेस्ट होते हैं जिसका आंसर सॉल्यूशन से मैच नहीं होता, बट यू गेट द फीडबैक दैट यू हैव डन वेरी वेल बिकॉज CP2 इज नॉट गेटिंग एक्यूरेट सॉल्यूशन. CP2 इज नॉट अबाउट गेटिंग एक्यूरेट आंसर कि अच्छा उनका 39.5 आया तो मेरा भी 39.5 होना चाहिए. दिस इज नॉट CP2. CP2 is about the way of presenting yourself. So if you are getting stuck in the model, how will you know where you are getting stuck? Because whenever you will see ki acha my answer is not matching with the standard solution, so you don't have to compare first thing. Still agar aapne compare nahi kiya, aapko lekin samajh hi nahi aa raha ki main kya karu, you can definitely apply your best understanding at that point. You don't have to lose at that point. That's the best struggle, that's very very important struggle that we actually do is ki hame samajh nahi aa raha hota, hame lagta paper bekar hai yaar, mere se nahi ho raha, mujhe samajh hi nahi aa raha kya karna hai, hum kisi aur paper pe chalte hain. Aisa nahi hai. Aapke exam mein agar wahi paper aa gaya to aap kaise karoge? तो स्टक तो आप कभी हो ही नहीं सकते बिकॉज यू हैव टू परफॉर्म द कैलकुलेशन. तो जो आपको अपनी बेस्ट अंडरस्टैंडिंग से समझ में आ रहा है, आप सारी की सारी आगे वाली सक्सेसिव कैलकुलेशंस उसी अंडरस्टैंडिंग से करो एंड सी बाय कंपेयरिंग विद द स्टैंडर्ड सॉल्यूशन कि अच्छा आपने कितना गलत परफॉर्म किया है. अगर आपको लग रहा है कि योर वे ऑफ आंसरिंग इज ऑल्सो एप्रोप्रिएट, द मॉडल इज एक्सेप्टेबल, so never ever compare your exact solution with the model. Try to understand, give your best understanding and perform your calculations as per your best understanding only. There is no hard and fast rule ki aapki calculation yahi isi tarike se hi honi chahiye, ye kuch bhi rule nahi hai. There are different ways of performing a model and there can be different ways of marking as well, so it's just that you have to understand. और मुझे एक दिक्कत जो टेस्ट से काफी स्टूडेंट्स की लग रही है इज दैट यू गाइज आर नॉट गिविंग सेल रेफरेंसेस एट ऑल व्हाइल परफॉर्मिंग ऑडिट ट्रेल. मतलब व्हाट आई गेट इज कि लेट्स सपोज अगर आपने C3 से लेकर F6 पे एनिटी कैलकुलेशन करी है और आपने कोई फॉर्मूला अप्लाई किया है एनिटी कैलकुलेट करने के लिए और ये पूरा आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक उसको ड्रैग किया ठीक है, तो व्हाट आई गेट इज दैट वी हैव इन दिस पर्टिकुलर शीट, दिस इज टिपिकली द फीडबैक इन दैट पर्टिकुलर शीट, इन दिस पर्टिकुलर शीट आई हैव डन
एनिटी कैलकुलेशन, ठीक है, एंड अप्लाइड फॉलोइंग फॉर्मूला, और जो भी फॉर्मूला उन्होंने अप्लाई किया होता है वो बस वहां पे फॉर्मूला मेंशन कर देते हैं, एंड द रिजल्ट्स आर दिस दिस दिस, और वो रिजल्ट्स पे कमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं. दिस इज नॉट अ करेक्ट ऑडिट ट्रेल, बिकॉज आपको ये सोचना है कि इस पैराग्राफ से एग्जामिनर को आपका एक्सेल रेसिप्रोकेट करना है. आपने मुझे यहां पर सेल रेफरेंस कहां दिया? So most of these students are not giving cell references while mentioning their audit trail. So guys, it's important to give your cell reference, and you are not supposed to comment on the results. आप summary नहीं बना रहे हो कि आपको results पे comment करना है. आपको सिर्फ doing करनी है, आपको reviewing नहीं करनी है. Reviewing is a part of paper 2, doing is a part of paper 1. So in CP2 paper 1, I am just concerned with one particular thing, that is producing the results of the calculations which are provided to me. Sometimes the calculations are easy to understand, sometimes the calculations are difficult to understand. Even if the calculations are difficult to understand, examiner knows this thing ki, okay, this is something difficult which different students can reciprocate in their own words. So every solution gets acceptable provided you are clear with what you have done, you are clear with the results of what you have done, and accordingly your career and audit trail that what you have performed. अब मेरे पास एक ऑडिटरी आई, आई थिंक इट वॉज बेस्ड ऑन टेस्ट 2, जिसमें वन ऑफ द स्टूडेंट मेंशन्ड दैट ये हमने क्यू एक्स करा, ठीक है, क्यू एक्स के बाद आपको पी एक्स कैलकुलेट करना था, पी एक्स से टी पी एक्स कैलकुलेट करना था, और टी पी एक्स के बाद ई एक्स कैलकुलेट करना था, और उसके बाद एनिटी कैलकुलेट करनी थी, और एश्योरेंस फंक्शन कैलकुलेट करना था. और एनिटी और एश्योरेंस फंक्शन कैलकुलेट करने के लिए आपको कुछ फॉर्मूला गिवन था. अब क्यू एक्स तो गिवन था, पी एक्स कैलकुलेट करना था, टी पी एक्स भी कैलकुलेट करना था, और उसके बेसिस पे कुछ ई एक्स कैलकुलेट करना था. अब स्टूडेंट कैलकुलेटेड टी पी एक्स रॉन्ग, नाउ बिकॉज ऑफ रॉन्ग टी पी एक्स ई एक्स रॉन्ग कैलकुलेट हुआ, और एनिटी की वैल्यू नेगेटिव में आई, तो स्टूडेंट ने बहुत कॉन्फिडेंटली सारी कैलकुलेशन करी और ऑडिट ट्रेल में ये मेंशन कर दिया कि मे बी द डेटा प्रोवाइडेड टू अस इज रॉन्ग, तभी मेरी एनिटी की वैल्यू नेगेटिव आ रही है. तो ये चीज आपको नहीं करनी है. मतलब आपको ये मेक श्योर करना है कि जो कैलकुलेशंस हैं ये ऐसे आपके गलत रिजल्ट्स नहीं आने चाहिए, नॉर्मल कैलकुलेशंस नहीं होनी चाहिए कि अच्छा आपका पी एक्स ही नेगेटिव निकाल के दे रहे हो, आप एनिटी की वैल्यू नेगेटिव निकाल के दे रहे हो, दैट मीन्स डेफिनेटली यू हैव डन समथिंग रॉन्ग. अगर आप ये आराम से वहां पे ऑडिटरी में आप ये सोच रहे हो कि मैं कुछ भी कर लूँ और मैं ऑडिटरी में बस ये लिख दूँ कि डेटा प्रोवाइडेड टू अस इज रॉन्ग, तो डेफिनेटली दैट मीन्स आपको कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि आपको करना क्या. तो एक हद तक ठीक है कि आपने कुछ गलत किया तो वो एक हद तक एक्सेप्टेबल है, बट व्हेन यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड, यू आर डूइंग द बेसिक कैलकुलेशंस रॉन्ग, तो दैट मींस आपको समझ ही नहीं आ रहा कि आपको करना क्या है. आप सिर्फ उठकर पेपर देने आ गए हो लेकिन आपको यही नहीं पता कि क्यू एक्स से पी एक्स कैसे निकालना है, पी एक्स से टी पी एक्स कैसे निकालना है, और आपने ऑडिटरी में मेंशन कर दिया कि द डेटा प्रोवाइडेड टू अस इज रॉन्ग, दैट मींस वहीं पर एग्जामिनर क्लियर हो जाएगा कि आई स्टूडेंट को नहीं आता. So you should obey the timings which are provided to you and accordingly perform your calculations based on the timings. Now let me just quickly take you through some of the past papers. I wanted to show you some of the things. Okay, so let me just take you through this particular spreadsheet. I am not concerned with how you have to make the model. That I know कि अगर आप significant time दोगे तो आप बना लोगे. I just want you to make you clear कि हम किस किस चीज पर आपको check करते हैं while doing paper 1. So see,
Construct a spreadsheet model that produces the following calculations and charts. You should ensure that your spreadsheet contains appropriate self checks and that you have performed reasonable checks at each step. तो ये एक ना स्टैंडर्ड वर्डिंग है. तो दैट मीन्स पेपर वन पे आपको दो चीजें चेक करनी होती है. वन इज योर सेल्फ चेक्स एंड अदर इज रीजनेबिलिटी चेक्स. तो कैन एनी ऑफ यू टेल मी व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन अ सेल्फ चेक एंड अ रीजनेबिलिटी चेक? बिकॉज ये दो चेक्स आपको हर मोमेंट पे लगाने होंगे बेस्ड ऑन द डेटा एंड द पैरामीटर्स इंफॉर्मेशन विच इज प्रोवाइडेड टू यू. सो गाइस क्विकली वी हैव लेस टाइम, सो आई जस्ट वॉन्ट टू अंडरस्टैंड वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन सेल्फ चेक एंड रीजनेबिलिटी चेक. एनी ऑफ यू हु हैज ऑलरेडी गॉन थ्रू द वीडियोज, guys quickly comment. Self check is the check that we are performing. So this is very clear that self check is a check that we are performing. Reasonable checks are check if we change the parameter we will get the same output. No, not a correct explanation. See guys, aapko qx given hai, theek hai, aapne self check kiya basically ki koi bhi missing value to nahi hai. That's a self check. मतलब जहां पर भी आपका माइंड यूज नहीं हो रहा है, आपको नॉर्मल कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड थी, आपने ये चेक कर लिया कि अच्छा कोई मिसिंग वैल्यू तो नहीं है, आपको एक बेंचमार्क प्रोवाइडेड था कि क्यू एक्स की ना मैक्स वैल्यू लेट सपोज 0.9 नहीं हो सकते, इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए, तो आपने एक चेक लगा लिया कि अच्छा ऑल वैल्यूज आर लेस देन 0.9. ये आपके सेल्फ चेक्स हैं, दैट चेक्स विच यू आर परफॉर्मिंग just based on the information which is provided to you in the background information with no relevance of reasonability in that. Reasonability check kya hai? Aapne ek check lagaya ki acha yaar QX hai to ye 0 se lekar 1 ke beech mein laya hona chahiye. Acha mortality with age hamari worsen honi chahiye ya mortality with age hamari improve honi chahiye depending on the trend information which is provided to us. That is a reasonability check. With Shri Hari that you are saying कि अच्छा हमने कोई calculation करी, let's suppose first tab में based on 4% interest rate और second tab में same calculation है, just that interest rate has changed to 6%, तो you re-perform the calculation और आपने एक check mention कर दिया. आपके check करते नहीं हो, आपने बस एक reasonability check वहाँ पर mention कर देते हो कि this sheet is just a replica of the previous sheet with interest rate changed to 6% and if we change the interest rates back to 4%, तो the results will be same. तो सेल्फ चेक मींस यू आर जस्ट ट्राइंग टू वैलिडेट द इंफॉर्मेशन, द इनपुट वैल्यूज व्हिच आर प्रोवाइडेड टू यू बेस्ड ऑन द बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन. रीजनेबिलिटी चेक इज द यू आर ट्राइंग टू वैलिडेट फ्रॉम द कंटेंट, यू आर ट्राइंग टू फाइंड आउट द हिडन मीनिंग ऑफ डिफरेंट इंफॉर्मेशन एंड उसके बेसिस पे आप कोई चेक्स लगा रहे हो. सो आपको ये मेक श्योर करना है कि जिस हिसाब से आपको डेटा गिवन है उस हिसाब से आप अपने सेल्फ चेक्स और अपने रीजनेबिलिटी चेक्स लगाओगे. उसके बाद देखो क्या कह रहा है, परफॉर्म थरो चेक्स ऑन द डेटा प्रोवाइडेड टू कंफर्म दैट द डेटा इज कंप्लीट एंड फिट फॉर यूज. दिस शुड इंक्लूड द फॉलोइंग. वो आपको ये तक बता देता है कि आपको कौन कौन से चेक्स लगाने हैं. कैलकुलेट सूटेबल समरी स्टैटिस्टिक्स दैट ऐड वैल्यू टू चेकिंग प्रोसेस, बोथ द लिस्ट ऑफ वेदर स्टेशंस एंड टेम्परेचर डेटा शुड बी चेक, कैटेगराइजेशन वुड ऑल्सो बी यूजफुल टू आइडेंटिफाई ट्रेंड्स, कंस्ट्रक्ट सूटेबल चार्ट्स टू इलस्ट्रेट एक्यूरेसी. मतलब चार्ट्स बनाने हैं, समरी स्टैटिस्टिक्स निकालने हैं, उसके बाद हर एक स्टेशन के लिए एवरेज टेम्परेचर एवरेज समर वो हम कैलकुलेशन के बेसिस पे निकाल लेंगे, फिर समराइज द ओवरऑल एवरेज एनुअल टेम्परेचर इन ईच कैटेगरी. अच्छा मतलब कि मुझे यहीं से समझ में आ रहा है कि हाँ मुझे इस बेसिस पे चार्ट्स बनाने होंगे, मुझे लीनियर रिग्रेशन मॉडल निकालना है, मुझे एक्सपेक्टेड कॉस्ट निकालनी है. और अब आप देखो कि आपको बेसिकली मार्किंग किस तरीके से दी जाती है. तो आपने जो भी चेक्स लगाए हैं स्प्रेडशीट मॉडल में ऑटोमेटिक चेक्स और जो भी आपने टिपगुड मॉडल बनाया है उसके आपको 9 मार्क्स डिवोटेड है. जैसे जैसे आप ऑडिट ट्रेल बनाओगे, देखो ऑडिट ट्रेल में क्या होता है, अगर हम लोग कम्युनिकेशन प्रॉपर रख रहे हैं तो 4 मार्क्स फॉर दैट,
आपने जो चेक लगाया है, जो मेथड्स क्लियरली मेंशन करे और फेलो स्टूडेंट उसको रिव्यू कर पा रहे हैं, उसके आपको मिलते हैं 7 मार्क्स। आपने इस तरीके से मॉडलिंग करी है कि आपके सीनियर एक्चुअली को भी समझ में आ रहा है, तो फर्दर 7 मार्क्स। क्लियर इंग्लिश है तो 4 मार्क्स। लॉजिकल ऑर्डर में मेंशन है 3 मार्क्स। सारे स्टेप्स क्लियरली एक्सप्लेन्ड है 7 मार्क्स। रीजनेबिलिटी चेक्स मेंशन है 5 मार्क्स। साइन पोस्टिंग, मतलब सब कुछ आपने क्लियरली मेंशन किया है, सेल रेफरेंसेस दिए, सब कुछ दिया है 4 मार्क्स। एजम्पशंस लिखे हैं 4 मार्क्स। सारे के सारे स्टेप्स, मतलब जो ऊपर उसने बोले, हमेशा मॉडलिंग के बाद ना हम ये ऐसे सारे स्टेप्स जरूर में चाहिए, मतलब आई एम टेलिंग यू फ्रॉम माय पर्सनल एक्सपीरियंस कि मॉडलिंग तब तक कंप्लीटेड नहीं। बेसिकली एग्जामिनर आपको किस चीज पर असेस कर रहा है कि टैब वाइज जैसे जैसे मैं आगे गो थ्रू करी जा रहा हूँ, ये सब सारी कैलकुलेशंस मेंशन हो रही है ना, ये सारी कैलकुलेशंस मेंशन है इन योर एक्सेल ऑल्सो, और ये सारी कैलकुलेशंस हमने ऑडिट ट्रेल में भी मेंशन करी है। तो आपको इस पर्टिकुलर चीज के बेसिकली 14 मार्क्स मिल रहे, और ये जो कैलकुलेशंस है जो यहाँ पर मार्क्स गिवन होते हैं कि अच्छा ये चेक्स करें तो 9 मार्क्स, या आपने वेदर टेम्परेचर निकालोगे तो 5 मार्क्स, उसके बाद चार्ट बनाया 8 मार्क्स, लीनियर रिग्रेशन 7 मार्क्स, ये आपके क्लब मार्क्स हैं। बेसिकली आपकी जो मॉडलिंग करोगे उसके बाद आप उसको एक्सेल में प्रेजेंट कर रहे हो, उसके बाद आप उसको किस तरीके से ऑडिट ट्रेल में लिख रहे हो, ये उन सारों के क्लब करके आपको मार्क्स गिवन है। तो यू कैन ऑटोमेटिकली सी कि कितना ज्यादा वो बायस्ड है टूवर्ड्स ऑडिट ट्रेल। दैट्स वाई ये जो पर्टिकुलर सेक्शन होता है ना, इसको सिर्फ समझकर आपको ये टू डूज लिखने होते हैं व्हेन यू गेट अ पर्टिकुलर पेपर और अ मॉडल, क्योंकि दिस इज व्हाट आई एम सपोज टू डू, बिकॉज एन एग्जामिनर विल बी असेसिंग यू ऑन दीज स्टेप्स ओनली। ये जो आपको लास्ट के 14 मार्क्स है ना, ऑल मॉडल स्टेप्स एक्यूरेटली कवर्ड, ये इसी पर्टिकुलर चीज पे मैं ऐसे ही असेस करूंगी कि अच्छा आपके 14 मार्क्स आपको देने या नहीं देने बेस्ड ऑन ऑल दीज स्टेप्स की वेदर यू हैव परफॉर्म दीज स्टेप्स। और ये स्टेप्स परफॉर्म करने के लिए मुझे ये सारी की सारी जो मुझे बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन गिवन है इसको बहुत अच्छे से पढ़ना है, जो मुझे कैलकुलेशन समझ में आ रही है उसको मैं अच्छे से करूं, जितना मुझे समझ में आ रही है कैलकुलेशन, बेसिकली आई एम ट्राइंग टू गिव 100% टू दैट पर्टिकुलर कैलकुलेशन, बट कंसिडरिंग दिस थिंग इन टू माइंड दैट आई हैव टू कंप्लीट माई ऑडिट ट्रेल इन गिवन टाइम फ्रेम। सो दिस इज हाउ यू हैव टू अटेम्प्ट योर पेपर 1। सो नाउ in this particular session I wanted to make you guys this become more comfortable ki what actually paper 1 is testing. Maine aapko ye September 2023 paper dekhkar dikhaya hai ki we are not concerned with your modeling. aap kuch students hote hai color kar rahe hai, theek hai, टैब में बहुत ज़्यादा सेल बहुत क्लियर मतलब रेफरेंसेस यूज कर रहे हैं, चार्ट्स को बहुत डिटेल में लेबलिंग कर रहे हैं। लेबल करना अच्छी बात है, बट जब टाइम नहीं हुआ और आप डिटेल में लेबलिंग पे लगे हुए हो, इट जस्ट मीन्स दैट यू आर वेस्टिंग योर टाइम। एंड आई कैन एश्योर यू 100% कि आपके पास पेपर 1 में टाइम नहीं होगा। ये जो 3.25 घंटे हैं, बेसिकली 3.5 घंटे ये एकदम से ख़त्म हो जाएंगे, एंड मतलब बहुत हरी में आपको रहना पड़ेगा। आप सोच रहे हो आराम से बैठकर, ठीक है, एक टैब बना रहे हो, फिर सोच रहे हो, फिर टैब बना रहे हो, फिर सोच रहे हो, फिर देख रहे हो ऑडिट ट्रेल, चलो लिखने लग पड़ते हैं, कंफ्यूज हो कि अच्छा मैं पेपर पे आऊँ या मैं ऑडिट ट्रेल पे आऊँ। ऐसे पेपर अटेम्प्ट नहीं होगा, आप आज ही पेपर छोड़ दो अगर आप इस चीज के लिए प्रिपेयर नहीं हो तो। सो गिव योर 100% एज ऑफ नाउ टू पेपर 1। Try to wrap up all your videos related to paper 1. I can give you this guarantee कि आपको कुछ भी doubt होने ही नहीं वाला, because we have done multiple type of questions while doing discussing paper 1. I have tried to cover multiple considerations, different assumptions also. आप कुछ कुछ assumptions याद रख सकते हो कि अच्छा when it comes to this, this is the assumption that we have mentioned. मैंने proper आपको format different videos में हमने already discuss किया है, और काफी detail में सेशंस हैं जिसमें आपको बहुत क्लियर हो जाएगा कि दिस थिंग्स आई हैव टू डू इन पेपर 1। आई हैव क्लियरली मेंशन थिंग्स टू डू इन पेपर 1 एंड थिंग्स नॉट टू डू इन पेपर 1, सो दैट यू कैन बी क्लियर विद व्हाट यू आर सपोज टू डू। नाउ उसके बाद फॉर ऑल दोज हु आर गिविंग इट फ्रॉम IFOA, एंड वंस यू आर डन विद ऑल योर वीडियोज, जस्ट ट्राई टू अटेम्प्ट पेपर बेसिकली ऑफ द लास्ट 3 डाइट्स एटलीस्ट, September 2023, April 2023, and basically September 2022.
लास्ट थ्री डाइट के पेपर आप कैसे अटेम्प्ट करो, पहले दो डाइट के पेपर कैसे करा आपने, कि अच्छा पेपर देखा आपने, देखा कि हाँ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन आपको क्या प्रोवाइडेड, आपने कुछ रिटन में उसका थोड़ा प्रैक्टिस किया, फिर आपने एक्सेल कैलकुलेशंस देखी, आपने देखा कि अच्छा इस तरीके से इन्होंने परफॉर्म किया है, अप्रैल वाले में आए सेम चीज़ की, मतलब आपने रिटन में प्रैक्टिस किया, आपने एक्सेल में प्रैक्टिस नहीं किया। आप सेप्टेम्बर 2022 पे गए, इसको भी आपने रिटन में प्रैक्टिस कर लिया, मतलब एक्सेल की डिटेल कैलकुलेशन वाला किया। एक बार होता है ना कि हमने वीडियोस देख ली, उसके बाद एक बार बस पेपर का ट्रेंड देखने के लिए आपने ये तीन पेपर्स रिटन में प्रैक्टिस करे। उसके बाद आप आओ अप्रैल 2022 और सितंबर 2021 में, जिसको आप एक्सेल पे प्रैक्टिस करो, और इसके बाद आप बेसिकली अपने तीनों टेस्ट रीअटेम्प्ट करो फॉर ऑल दोज हु हैव नॉट गिवन, जिसमें फर्स्ट टेस्ट इज वेरी इजी, जो आपको एक कॉन्फिडेंस बूस्टअप करने के लिए दिए, एंड सेकेंड और थर्ड टेस्ट आर टेस्टिंग बेसिकली डिफरेंट थिंग्स, लाइक वन इज टेस्टिंग ऑन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, वन इज टेस्टिंग ऑन सिमुलेशन, सो दैट यू कैन बी प्रिपेयर्ड फॉर डिफरेंट थिंग्स। ये कंप्लीट होने के बाद यू हैव टू मूव टू पेपर टू। अब जो मैं नेक्स्ट सेशन लूंगी बेसिकली दैट आई विल बी डिस्कसिंग अपॉन डिफरेंट थिंग्स फॉर पेपर वन ओनली, मैं भी पेपर टू पे नहीं आ रही, मे बी आई विल कीप वन सेशन नेक्स्ट वीक ऑल्सो दिस टाइप ऑफ क्विक सेशन, 40-45 मिनट सेशन, जिसमें वॉट आई विल टेक इज आई विल गिव यू द ग्लिम्सेस ऑफ वेयर स्टूडेंट्स मेक मिस्टेक्स, तो मे बी आई कैन गिव यू सम स्क्रीन शॉट्स ऑफ द मिस्टेक्स, जैसे हमने डिफरेंट टेस्ट जो करे हैं दिस डाइट एज वेल एज लास्ट डाइट, उसमें कुछ कुछ स्टूडेंट्स ने कैसे लाइन्स में गलत लिखा, क्या गलत लिखा, मैं उसके आपको स्क्रीन शॉट्स दिखाऊंगी, ठीक है। प्लस सम ऑफ द ग्लिम्सेस फ्रॉम द पास्ट पेपर्स की, ओके इफ दिस टाइप ऑफ इन्फॉर्मेशन इज प्रोवाइडेड टू यू, दीज आर द स्टैंडर्ड वर्डिंग्स दैट नीड टू बी देयर इन योर आंसर। तो नेक्स्ट लेसन सेशन में तभी आपका फायदा है लाइव आने का, व्हेन यू हैव ऑलरेडी गॉन थ्रू द कंटेंट। आप कंटेंट से गो थ्रू नहीं करोगे तो आपको मिस्टेक्स नहीं पता चलेंगे। बेसिकली नेक्स्ट सेशन में मैं आपको सिर्फ और सिर्फ मिस्टेक्स हाईलाइट करूंगी विद एग्जांपल्स ऑफ डिफरेंट स्टूडेंट्स टेस्ट, लाइव टेस्ट, आई विल जस्ट हाइड द नेम सो दैट एवरीवन इज कंफर्टेबल इन द लाइव क्लास, एंड आई विल गिव यू एग्जांपल्स कि ओके अच्छा ये एक स्टूडेंट है तो इसने इस टाइप की मिस्टेक करी है, एंड दिस इज हाउ यू हैव टू अवॉइड इट। आपको वो मिस्टेक्स काफी हेल्पफुल रहेंगी, अच्छा मुझे ये चीज दोबारा से नहीं करनी है। एंड देन आफ्टर दैट सेशन आई विल बी हैविंग वन सेशन ऑन पेपर टू, जिसमें मैं आपको अगेन फ्यू टिप्स एंड ट्रिक्स फॉर पेपर टू, ठीक है। तो नेक्स्ट सेशन वी आर जस्ट गोइंग टू टॉक अबाउट डिफरेंट मिस्टेक्स दैट डिफरेंट स्टूडेंट्स डू इन पेपर वन, एंड इट्स अ रेलेवेंट सेशन ओनली फॉर दोज इफ यू हैव कंप्लीटेड द वीडियोस। आपको कुछ पता ही नहीं अगर पेपर वन से रिलेटेड, तो मिस्टेक्स देखने का तो कोई मतलब ही नहीं है। So guys, just try to give your 100% to the subject that you have picked, and just check with the team that in case you have not given your test before, to how can you give your test? I will just check whether they will be able to allow or not, because if you ask them directly, definitely they will not allow. So just check with the team, drop a message, and then I will see whether how it is possible to allow, because already the solutions have been uploaded, but I don't want anyone to miss any of the tests because that's really important, ठीक है। एंड उसके बाद आप पेपर टू पे जाओगे, जस्ट ट्राई टू रैप अप एवरीथिंग रिलेटेड टू पेपर वन बिफोर नेक्स्ट वीक। ओके देन दैट्स इट फॉर द डे फ्रॉम माई साइड, थैंक यू।